हेलो एवरीवन, वेलकम टू दिस चैनल। आज का जो नोटिफिकेशन है टाइपिंग टेस्ट का नोटिफिकेशन आया है। ये टाइपिंग टेस्ट होगा डेटा मैनेजर की पोस्ट के लिए। जीएमसी जम्मू की तरफ से ये नोटिफिकेशन आया है। टाइपिंग टेस्ट होगा 27 जुलाई को। वेन्यू जो है गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक कॉलेज जम्मू है। टाइमिंग फर्स्ट टाइमिंग जो है यहाँ पर 10:30 से 1 बजे तक है। सीरियल नंबर 1 से 36 के लिए, और 1:30 बजे से 4 बजे तक जो टाइमिंग है सीरियल नंबर 37 to 72 है। लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स आप यहाँ पर देख सकते हो। लिंक आपको इसका कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा।